जी सारे में सत श्री अकाल जी। तो आप गोदरेज डेयरी फार्म की 3 तरीक को हूफ ट्रीमिंग स्टार्ट करी थी। तो बाकी ट्रीमिंग अपनी प्रॉपर सारी अज होएगी। अज तरीक है 17/4/25। तो ट्रीमिंग जी प्रॉपर अपनी हो गई सारे फार्म की। तो कल 18 तरीक आप 18 तरीक को ब्लॉग अपना अपलोड हो जाएगा सारा। तो जी पूरे फार्म की आप करिए हूफ ट्रीमिंग। तो दुध वाली गाइयां भी गब्बा भी ड्राई भी सारियां हो गई ने। बाकी आप रोज़ थोड़ा स्टेट दिखाते रहे हैं भी आप 1-2 मिनट का। तो ठीक है बाकी ब्लॉग पूरा अपलोड अपना पूरा फार्म है दिखाया आप भी किधर गाइयां गब्बड़ा दुध वाली बच्चियां। तो वो सारियां आप दिखातियां। तो वो आप 18 तरीक कल अपना ब्लॉग अपलोड होगा। ठीक है जी, धन्यवाद, सत श्री अकाल।
ਜੀ।